वाह, यहाँ पर तो बहुत सारी गाड़ियां हैं। ये देखो क्या है, वाह बुलडोजर क्रेन, वाह यहाँ पर तो कार भी है, वाह ट्रक है, ऑटो रिक्शा है। ये देखो कितनी अच्छी कार। चलो इसे हम खरीद लेते हैं और बाद में घर लेके जाएंगे। चलो इसको अपने वो कलेक्टिंग बॉक्स में रखते हैं, बाद में घर लेके जाएंगे। कितनी अच्छी गाड़ी है, ये देखो ग्रीन कलर की कार। वाह चलो चलो इसको ले लेते हैं, हम अपने कलेक्टिंग बॉक्स में रखते हैं। चलो वाह, ये देखो बाद में हम घर लेके जाएंगे। और क्या क्या चाहे, और क्या चाहिए हमें, यहाँ पर ऑटो रिक्शा भी है। चलो इसको भी खरीदेंगे हम यहाँ पे। और ये देखो इसके अंदर गुड्डा भी बैठा हुआ है, वाह। चलो चलो इसको भी हम खरीदेंगे, घर लेके जाएंगे। वाह ये कितने का है, ये कितने का है बताओ हमें। वाह 10 रुपये का ये ऑटो रिक्शा 10 रुपये का है। चलो इसको हम ले लेते हैं और इसे भी घर लेके जाएंगे। यहाँ पर इसको इस तरह से गिराए नहीं, उठाओ उठाओ जल्दी उठाओ। इसको हम लेके जाएंगे घर। चलो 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 इसको हम घर लेके जाएंगे। इसको भी कलेक्टिंग बॉक्स में रख लेते हैं। चलो बाद में घर लेके जाएंगे। बहुत सारा यहाँ पर गाड़ी है, चलो सब ले लेंगे, हम खरीद देंगे सब। वाह ये देखो कितनी अच्छी कार। चलो इसको भी खरीदेंगे, घर लेके जाएंगे। बहुत अच्छी कार है, इसको भी देखो। यहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी गाड़ियाँ हैं, हम यहीं से गाड़ी खरीदेंगे। चलो आज ये भी हम खरीद लेते हैं, बाद में घर लेके जाएंगे। गाइस ये देखो लास्ट में बहुत अच्छी कार हम खरीदेंगे और बहुत अच्छी कार घर लेके जाएंगे। बहुत अच्छी अच्छी गाड़ियाँ हैं, ये सब 10-10 रुपए की गाड़ियाँ हैं। गाइस ले लो, चलो चलो चलो। और चैनल को सब्सक्राइब करो, बाकी हम कल खरीदेंगे। बाय बाय।